मद बरकातुहु अमीनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु व मन युज़लिलहु फला हादिया लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا بزرگوں اور بھائیوں کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ یمامہ کی لڑائی میں حفاظ قرآن قرآن کریم کے حافظ صحابہ بہت بڑی تعداد میں شہید ہو گئے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ یہی صورت حال چلتی رہی اور آئندہ جنگوں میں اسی طرح سے قرآن کریم کے حفاظ شہید ہوتے رہے تو اندیشہ ہے کہ قرآن کریم محفوظ نہ رہے, کیونکہ قرآن کی حفاظت جو اللہ فرمانے والے وہ حافظوں کے ذریعے سے فرمانے والے ہیں, حافظ نہیں رہیں گے تو کہاں سے حفاظت رہے گی. لہذا قرآن کریم کو سرکاری ریکارڈ میں لے لیا جائے, جمع کر لیا جائے, جمع کر لیا جائے یعنی سرکاری ریکارڈ میں لے لیا جائے. ظاہر ہے کہ جو سرکاری ریکارڈ میں ہے اس میں کوئی خرد برد نہیں کر سکتا, اس میں کوئی کمی بیشی کرے, اس میں کچھ کرے, ایسا نہیں کر سکتا. حضرت صدیق کو پہلے تذبذب ہوا اور وہ یہ فرماتے رہے کہ جو کام حضور نے نہیں کیا وہ میں کیسے کروں, لیکن بعد میں اللہ نے شرح صدر کر دیا تو انہوں نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا. وہ ایک نوجوان صحابی تھے اور وہی لکھنے والوں میں ان کا شمار تھا, اور ان کے سامنے یہ پرپز رکھا کہ ایسا آپ کام کریں. انہوں نے بھی یہی کہا کہ جو کام حضور نے نہیں کیا وہ آپ دونوں بزرگ کیسے کر رہے ہیں. حضرت ابو بکر ان سے اس موضوع پر مسلسل بات کرتے رہے, یہاں تک کہ اللہ نے ان کا بھی شرح سینہ کھول دیا. چنانچہ انہوں نے کام شروع کیا اور صحابہ میں یہ اعلان کیا کہ جن کے پاس جس کے پاس قرآن کریم کی اوریجنل تحریریں ہیں, جو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے لکھی گئی اور لکھنے کے بعد حضور نے ملاحظہ بھی فرمایا ہے, جب کاتب نے وہی لکھتے تھے تو لکھنے کے بعد حضور اسے ملاحظہ بھی فرماتے تھے, کیونکہ حضرت جبرائیل یہ بھی ہدایت دے کر جاتے تھے کہ اس حرف کو یوں لکھا جائے, اسی کو قرآن کا رسم الخط کہتے ہیں. تو حضور وہ بھی دیکھتے تھے, ملاحظہ فرماتے تھے کہ جیسی وہی جیسی حضرت جبرائیل کی ہدایت ہے اس کے مطابق وہ لفظ لکھا گیا یا نہیں لکھا گیا. تو حضور کے زمانے میں لکھا گیا, حضور کے سامنے لکھا گیا, حضور کے حکم سے لکھا گیا, لکھنے کے بعد حضور نے ملاحظہ فرمایا, یہ ہے اوریجنل تحریر. پھر دوسری اس میں سے کاپیاں ہوئی, نقلیں ہوئی, نقلیں نہیں چاہیے بلکہ قرآن کریم کی اوریجنل تحریر چاہیے, اور اس پر دو گواہ چاہیے کہ یہ تحریر اوریجنل ہے. تو ہر آدمی وہ اوریجنل تحریر لائے اور دو گواہ لائے. اس میں ایک گواہ تو وہ صحابی جن کے پاس وہ تحریر محفوظ ہے, ایک تو وہ گواہ, اور ایک گواہ اور چاہیے, اور دو گواہیوں کے ساتھ وہ تحریر لاؤ.
चुनाचे फटाफट ऐलान हुआ, और जिन जिन सहाबा को, मदीना बहुत बड़ा शहर नहीं था, ऐलान हो और फटाफट जिनके पास, क्योंकि हर एक ने वो तहरीरें जान से ज्यादा महफूज रखी थी, तो हर एक लेकर आया। और ये जो कैद थी कि दो गवाह लाओ, एक अपने अलावा एक गवाह और भी लाओ कि ये ओरिजिनल तहरीर है, इसमें भी कोई दुश्वारी नहीं थी, वो भी फटाफट गवाहियां भी, दो दो गवाहियां और तहरीरें कि ये ओरिजिनल तहरीर है, दूसरा लाता है कि ये ओरिजिनल तहरीर है, ऐसा सब कुरान इकट्ठा हो गया, तमाम तहरीरें इकट्ठा हो। जब तहरीरें इकट्ठा हो गई तो उन तहरीरों को जोड़ा, क्योंकि वो सब अलग अलग थी, कोई हड्डी पर है, कोई खाल पर है, कोई छाल पर है, कोई पत्ते पर है, कोई पतले पत्थर पर है, मुख्तलिफ तहरीरें हैं, तो उनको सबको जोड़ा, जैसा मौजूदा कुरान है उस कुरान के एतबार से किया, तो मुकम्मल तहरीरें आ गई। सूरह अहज़ाब की दो आयतें नहीं, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदकु मा अहदुल्लाह अलैह, यहां से दो आयतें नहीं, फिर ऐलान किया गया कि भाई दो आयतें सूरह अहज़ाब में से उसकी तहरीर नहीं आई, बाकी सब तहरीरें पूरे कुरान की आ गई, ये दो आयतें नहीं आई। तो जिन सहाबी के पास था उन्होंने खड़े होकर अर्ज किया कि वो तहरीर तो मेरे पास है, ओरिजिनल है, मगर मैं दूसरा गवाह ढूंढता हूं, मुझे कोई नहीं मिला, तो इसलिए मैं नहीं लाया, कोई दूसरा गवाह मिले ओरिजिनल होने का तो मैं पेश करूं, मुझे अब तक कोई गवाह नहीं मिला। तो उनसे कहा गया कि लाओ देखें, चुनांचे वो तहरीर लाए, तो इत्तिफाक बाय चांस वो लिखा हुआ हजरत ज़ैद ने साबित ही कर, वो जो 16 कातिबीन वही थे, तो कोई तहरीर किसी सहाबी की, कोई किसी की, ये जो तहरीर थी वो हजरत ज़ैद ने साबित की, वो देखते ही उन्होंने कहा मेरी तहरीर है, मैं गवाह हूं इसका। तो दो गवाह हो गए, एक तो जिसके पास तहरीर थी और एक हजरत ज़ैद ने साबित उसके गवाह हो गए, क्योंकि वो उनकी तहरीर थी। अब तमाम तहरीरें आ गई, सब ओरिजिनल तहरीरें आ गई। अब हजरत ज़ैद ने साबित ने यह किया कि हाफिज को बिठाया, एक हाफिज को, और भाई अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से वो पढ़ना शुरू करेगा, और वो तहरीरें उस हिफ्ज से मिलाएंगे, वो पढ़ता जाएगा, ये मिलाते जाएंगे, ऐसा वो हाफिज ने पूरा कुरान करीम वन नास तक पढ़ा और पूरी तहरीरें उन्होंने मिलाई। फिर दूसरा हाफिज बिठाया, भाई तू पढ़, उसने पढ़ना शुरू किया, उन्होंने फिर मिलाना शुरू किया, अलहमदो से वन नास तक वो पूरा हाफिज पढ़ेगा। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हाफिज हैं, बिठा दो एक मजलिस में पूरा अल्हम्दो से वन नास पढ़ेंगे, और हम जैसे हाफिज रमजानी, और फिर रमजानी भी एक पारे के, रोजाना एक ही पारा उन्हें याद होता है, तो ये असल हाफिज नहीं है। अगर कुरान में कोई गड़बड़ कर दे तो इन रमजानी हाफिजों को कुछ पता नहीं चलेगा, लेकिन दुनिया में लाखों हैं जिनको पूरा कुरान नौके जुबा है, जिस वक्त चाहो अल्हम्दुलिल्लाह से वन्नास तक पूरा एक मजलिस में सुन लो, आज भी है, और उनका विरद है, कोई रोजाना 7 दिन में कुरान खत्म करता है, कोई 3 दिन में कुरान खत्म करता है, जो 7 दिन की मंजिलें हैं वो फमी बेशौकीन है, और वो कुरान करीम में लिखी हुई है 7 मंजिलें, फमी बेशौकीन पहली फा से फा, दूसरी मीम से फमी, तीसरी यूनुस से फमी, ये 3 लफ्ज हुए, बेशौकीन बा जो है बनी इसराइल से, शीन शुअरा से, वाव व साफात से, और बड़ा काफ कुरान मजीद से, तो 7 मंजिलों का पहला हर्फ लेकर के जमा किया गया है फमी बेशौकिन। एक दूसरा विरद है मंजिले फील, यानी 3 दिन में कुरान खत्म, पहली फातिहा से फा, दूसरी या यूनुस से, और तीसरी लुकमान से, और ये 3 हर्फ मिलकर के हो गए फील, और फील के माने हाथी। हाथी बहुत बड़ा जानवर होता है, तो बड़ी बड़ी मंजिलें हैं, इसलिए इसका नाम मंजिल फील है, और 3 दिन से कम में कुरान करीम खत्म करने की आम तौर पर इजाजत नहीं, कम से कम 3 दिन में, इससे कम में खत्म नहीं करना चाहिए आम तौर पर। आम तौर पर का मतलब किसी दिन समझाऊंगा। तो उस वक्त में जो भी सहाबा थे, रमजानी कोई नहीं था,
जो भी सहाबी थे वो सब हाफिज थे, वो सब हाफिज थे। ऐसे कई कई हाफिजों को बिठा करके शुरू से आखिर तक पढ़वाया और इसको मिलाया, और जब बिल्कुल इत्मीनान हो गया कि बिल्कुल हर्फ हर्फ जो लोगों को याद है उसके मुताबिक ये हर्फ हर्फ है, असल मदार तो याद पर है। जब इत्मीनान हो गया तो हजरत ज़ैद इब्न साबित ने इसकी नकल की, और नकल भी अलग अलग की, जैसे ये अलग अलग थे ऐसे ही अलग अलग चीजों पर नकल की पूरी मुकम्मल, और नकल करने के बाद वो नकल और ये असल मिलाई, फिर वो जो नकल है उसे हाफिजों के हिफ्ज से मिलाया, और ये सब करके फिर ये नकल एक थैले में भरकर हजरत सिद्दीक अकबर को वो थैला दे दिए। हजरत सिद्दीक अकबर ये सरकारी रिकॉर्ड में कुरान चला गया, और जो ओरिजिनल तहरीरें थी वो जिसकी थी उन्हें वापस कर दी गई, हुजूर ने उनको दी थी, लिहाजा वो नहीं रखी गई, वो जिसकी तहरीरें थी वो सब को हर एक को जिसकी तहरीरें थी वापस कर दी। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये थैला अपनी साहिबजादी हजरत आयशा के पास रखवा लिए उनकी हिफाजत में, कि उस वक्त हुकूमत का कोई इतना बड़ा हुआ मामला नहीं था, और हर चीज का कमरा और हर चीज का लॉकर और हर चीज का रिकॉर्ड ये सब सिलसिला नहीं था, तो सारा थैला हजरत आयशा के पास रख दिए, और कभी उस थैले को खोलने की नौबत नहीं आई, जरूरी नहीं पड़ी। इधर ये हुआ कि इस पहली जंग में 500 हाफिज शहीद हो गए, तो मुसलमानों ने हिफ्ज की रफ्तार तेज कर दी, पहले महीने में 2 हाफिज होते जब 10 होने लगे, मालूम हुआ। अच्छा, फिर अल्लाह का ऐसा करना कि जैसी सूरत हाल यहां यमामा में पेश आई थी, फिर ऐसी सूरत हाल आगे नहीं पेश आई। रूम की हुकूमत से जंगे हुई और ईरान से जंगे हुई, मगर फिर ऐसी सूरत नहीं पेश आई कि सहाबा बहुत बड़ी तादाद में शहीद हो गए हों, हाफिज साहब ऐसी नौबत नहीं आई, लेकिन हिफ्ज की मुसलमानों में इतना रिवाज बढ़ गया इस हिफ्ज का, तो जो खतरा था वो तो खतरा तो पेश आया नहीं, वो तो टल गया, और ये रिकॉर्ड में जो हजरत सिद्दीक अकबर के यहां आया वो थैला हजरत आयशा के पास महफूज रहा। हजरत सिद्दीक अकबर का 2 साल के बाद इंतकाल हुआ, हजरत फारूक आजम खलीफा बने, तो उन्होंने वो थैला हजरत आयशा के पास से लेकर हजरत हफ्सा के पास रख दिया। हजरत आयशा ये हजरत सिद्दीक अकबर की साहिबजादी थी और उम्मुल मोमिनीन थी, और हजरत हफ्सा ये हजरत उमर की साहिबजादी थी और ये भी उम्मुल मोमिनीन थी, तो वहां से लेकर यहां रखा। क्यों? हजरत आयशा उम्मत की मां है मगर अजनबी है, और ये बेटी है, तो जब देखना हो अगर कोई चीज जरूरत पड़े देखने की तो बेतकल्लुक जाकर आदमी बेटी के यहां देखा सकता है, और हजरत आयशा के यहां अव्वलन तो उनके मौजूदगी में नहीं देख सकता है, उनसे इजाजत लेनी पड़ेगी, और वो गैर हाजिर गायब हो और थैला एक आदमी खोलेगा तो मालूम नहीं पूरा रखा या कुछ ले गया, जिसके पास मौजूद है वो देख रहा है, निकालिए और पढ़िए, जो देखना देख कर इसमें रख करके थैला बंद कर दी। तो बेटी तो देखेगी बाप देख रहा है, लेकिन पराई औरत कैसे देखेगी कि खलीफा क्या देखा उसने और क्या लिया और क्या निकाला और क्या रखा और क्या ले गए, तो इसलिए वो थैला वहां से यहां आ गए। यहां ये मसला समझना चाहिए कि जो हुजूर की अजवाज है उम्महातुल मोमिनीन, ये सिर्फ 2 मसलों में मां है, बाकी मसलों में मां नहीं। 2 मसले कहे, जैसे अपनी नसबी मां से निकाह हराम है, हुजूर की इन अजवाज से भी उम्मत के किसी भी फर्द का निकाह हराम है, निकाह हराम होने में मां है। दूसरा, जैसे मां का रिस्पेक्ट जरूरी है, खिदमत जरूरी है, ऐसे ही हुजूर की जो अजवाज मुताहरात हैं, उम्मत की माएं हैं, सारी उम्मत पर लाजिम था जब ये दुनिया में मौजूद थी तो सारी उम्मत पर यह लाजिम था कि उनकी खिदमत करें, उनका एहतराम करें, उनकी ताजिम करें, बस इसके अलावा मां के नहीं, इसके अलावा में अजनबी के अहकाम थे, पर्दा में अजनबी के हुक्म में थे, अजवाज मुताहरत का सहाबा से पर्दा होता था। जमाना चलता रहा, हजरत उमर का दौर गुजर गया, हजरत उस्मान खलीफा हुए। हजरत उस्मान के जमाने में लोगों ने अपने अपने तौर पर जो कुरान लिख रखे थे, नकलें एक दूसरे से जो चली थी, उसमें लोगों ने इस मौजूदा कुरान के मुताबिक भी लिखा था
और वो जो नुजुल जिस तरतीब से हुआ है उसके मुताबिक भी लिखा था कि पहले ये आयत नाजिल हुई, फिर ये नाजिल हुई, फिर उस तरतीब से भी लिखा था। और बहुत से सहाबा ने कुरान करीम की बाज आयतों की जो हुजूर ने तफसीर फरमाई थी वो तफसीर भी हाशिए पर लिख रखी थी। इन तमाम चीजों की वजह से मुसलमानों में इख्तिलाफात हुए। कोई कहता था कि असली कुरान ये है, इसको इस तरतीब से पढ़ना चाहिए, कोई कहता था लोहे महफूज में ये है, कोई पढ़ता था तो वो जो हुजूर की तफसीर है उसे भी अंदर बढ़ा देता था। मसलन कुरान करीम में है हाफिज़ू अलस्सलावात वस्सलातिल वुस्ता वकूमू लिल्लाहि क़ानितीन, सलात वुस्ता की तफसीर है असर की नमाज। तो एक सहाबी ने जिसे वहां हुजूर के इस इरशाद को वहां लिख रखा था और वो यूं पढ़ते थे हाफिज़ू अलस्सलावात वस्सलातिल वुस्ता सलातिल असर वकूमू लिल्लाहि क़ानितीन। हालांकि ये सलातिल असर जो था तो हुजूर का तफसीर की हुई थी कि दरमियानी नमाज ये है। हजरत हुज़ैफा एक बड़े सहाबी हैं, वो एक जिहाद में गए जो आज़रबैजान, ये जहां काबुल है उस काबुल के करीब में, ईरान और काबुल के बीच में कहीं आज़रबैजान था, अब है या नहीं मुझे नहीं मालूम है जी। वहां जंग में गए तो वहां फौज में ये इख्तिलाफात उन्होंने देखे कि कोई कुरान इस तो पढ़ता है तरतीब से, कोई यूं पढ़ता है, कोई एक लफ्ज बढ़ाता है, कोई कुछ करता है। जब वो जिहाद से वापस आए तो उन्होंने आकर के हजरत खलीफा जो थे हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि आप उम्मत की खबर लीजिए इससे पहले कि उम्मत में इख्तिलाफात हो जाए कुरान के मामले में। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर हजरत ज़ैद इब्न साबित को बुलाया। अब हजरत ज़ैद इब्न साबित जवान नहीं रहे, बूढ़े हो गए, तो हजरत ज़ैद इब्न साबित को बुलाया और तीन आदमी और मिलाए और चार आदमियों की कमेटी बनाई जिसमें हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो बाद में बादशाह बने हैं और खलीफा बने हैं, वो नौजवान थे उस वक्त में, उनको भी कमेटी में लिया। और दो आदमी और हैं जिनके नाम इस वक्त मुझे याद नहीं। इन चार आदमियों की कमेटी बनाई और इनको फिर काम सौंपा। इन्होंने फिर ऐलान किया मदीना में कि कुरान करीम की जो ओरिजिनल तहरीरें हैं वो फिर लाओ और हर तहरीर के ओरिजिनल होने के दो गवाह चाहिए, दो गवाहों के साथ लाओ। उसमें एक तो जिसके पास तहरीर है वो गवाह है और एक दूसरा गवाह चाहिए। शरीयत में दो गवाहों से बात साबित होती है, दो गवाह लाओ। अब तहरीरें लोगों ने वो पहले से ज्यादा एहतमाम से महफूज रखी। पहले तो हुजूर का हुक्म था इसलिए महफूज थी, अब तो लोगों के समझ में आ गया कि किसी दिन ओरिजिनल तहरीरों की जरूरत पेश आ सकती है, तो अब के लोगों ने पहले से ज्यादा एहतमाम से महफूज कर रखी और ऐलान हुआ फटाफट वो तहरीरें आ गई और वो तहरीरें जमा हो गई, गवाह भी आ गए। वो जो सूरह अहज़ाब की दो आयतें नहीं आई थी वो भी आ गई क्योंकि हजरत ज़ैद इब्न साबित तो अभी जिंदा है और कमेटी में है। चुनांचे जब सारी तहरीरें आ गई तो उन्होंने फिर उन तहरीरों को सेट किया और वो जो थैला हजरत हजरत उमर जब तक रहे वहां तक तो थैला हजरत हफ्सा के पास रहा और जब हजरत उस्मान खलीफा बने तो हजरत उस्मान ने वहां से नहीं लिया, वो थैला हजरत हफ्सा के पास ही रहा। क्यों? हजरत उस्मान अगर हजरत हफ्सा के पास लेते तो कहां रखते? हजरत उस्मान की कोई लड़की हुजूर के निकाह में नहीं थी, बल्कि हजरत उस्मान तो हुजूर के दामाद हैं, इसलिए लेना बेफायदा है। इसलिए वो थैला हजरत हफ्सा के पास ही है और हजरत हफ्सा भी जिंदा है, हजरत आयशा भी जिंदा है। चुनांचे वो थैला मांगा, हजरत उस्मान ने बाकायदा आदमी भेजा और हजरत हफ्सा से ये कहा कि आपके पास वो जो कुरान करीम थैले में है वो थैला सारा हमें दे दो और हम आपको वापस कर दें। इस वादे पर वो थैला वहां से आया। ये सारी ओरिजिनल तहरीरें मिला करके इस थैले में जो लिखी हुई तहरीरें हैं उनके साथ मिला है। तो अब की मरतबा सूरे तौबा की आखिरी दो आयतें नहीं, ये वही दो आयतें हैं लकद जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अजीजुन अलैहि मा अनितुम, जिसको उस बेवकूफ ने कुरान में से काट दिया है। ये दो आयतें नहीं आई। जब दोनों तहरीरें मिला फिर सभी ये सारे जितने कमेटी में थे सब हाफिज थे तो उनको भी मालूम है और मिलाया तो अभी वो दो आयतें नहीं थे। ऐलान किया गया कि भाई दो आयतें नहीं आई अभी ओरिजिनल। तो एक सहाबी ने कहा वो आयतें मेरे पास, उनका नाम है खुज़ैमा इब्न साबित,
उन्होंने कहा ये दो आयतें मेरे पास हैं और ओरिजिनल तहरीर मेरे पास है, मगर इसका दूसरा गवाह जो था उसका इंतकाल हो गया। यानी पिछली मर्तबा जब हमने पेश किया था और जो दूसरा गवाह पेश किया था वो गवाह इंतकाल हो गया, इसलिए और मैं दूसरा गवाह कोई और ढूंढ रहा हूं, मगर अब तक मुझे कोई दूसरा गवाह नहीं मिला, इसलिए मैंने पेश नहीं की। जब उन्होंने मजमे में ये बात कही तो सारे मजमे ने कहा कि खुज़ैमा इब्न साबित की गवाही को तो हुजूर ने दो की गवाही के कायम मकाम करार दिया है, इनको दूसरे गवाह की जरूरत नहीं है, ये तो खुद अकेले दो गवाहों के बराबर है। सारे मजमे ने कहा कि इनको तो हुजूर ने दो गवाहों के बराबर करार दिया है। ये एक दूसरा वाकया था, वो वाकया ये था कि एक मौके पर हुजूर ने एक ऊंट बेचा या खरीदा और देहात का एक आदमी ऊंट ले गए, उसको पैसे दे दिए या कि उस हुजूर ने ऊंट ले, बहरहाल मामला लेन देन पूरा हो गया। उसके बाद वो देहाती हुजूर के पास आया और निजा और झगड़ा हुआ, झगड़ा ये हुआ कि इतनी कीमत या इतनी कीमत, ऐसा कोई झगड़ा हुआ, लंबा किस्सा है, पूरा तफसील से नहीं बयान करता। अब जब हुजूर और ये देहाती, ये भी मुसलमान है, ये मुसलमान जो हाथी ये भी मुसलमान है, ये कुछ कह रहा हुजूर कुछ कह रहे हैं, अब वो देहाती क्या कह, या रसूल्ला गवाह लाइए आप। वो देहाती कह रहा है या रसूल्ला आप गवाह लाइए अपनी बात की। तो हुजूर ने फरमाया कि भाई मेरा और आपका जहां मामला हुआ था हम दो ही थे, कहां से गवाह लाऊं। तो खैर ये बात हो रही और लोग इकट्ठा होने शुरू हो गए और मजमा या हुजूर होंगे तो वहां लोग आ ही जाएंगे। अब वो कहता है कि आप अपनी बात के गवाह लाइए। हुजूर ने कहा भाई मैं गवाह कहां से लाऊं, जब मेरा और आपका ऊंट का मामला हुआ था, हम दो ही थे, तीसरा तो कोई था नहीं, गवाह कहां से लाऊं। तो मजमे में से हजरत खुज़ैमा इब्न साबित आगे बढ़े और उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मैं आपके लिए गवाही देता हूं, आप जो कहते हैं सही कहते हैं। तो हुजूर ने पूछा कि भाई तुम कहां थे मौके पर जो तुम गवाही दे रहे हो। तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह आप सातवें आसमान पर की और लोहे महफूज की खबरें हमें देते हैं और हम तस्दीक करते हैं कि या रसूलल्लाह आपने सही फरमाया, तो क्या ऊंट के मामले में चार पैसे के मामले में आप झूठ बोलेंगे। इसलिए मैं चाहे उस मौके पर नहीं था मगर मैं गवाही देता हूं कि आप सही फरमा रहे हैं। उस दिन हुजूर ने खुश होकर फरमाया था कि आइंदा खुज़ैमा जिस मामले में गवाही देंगे उनकी गवाही दो गवाहों के कायम मकाम। ये वाकया गुजर गया था, वो वाकया लोगों को आज याद आया और सब लोगों ने कहा कि इनको दूसरे गवाह की जरूरत नहीं है, इनकी गवाही को तो हुजूर ने दो के कायम मकाम करार दिया। चुनांचे वो ओरिजिनल तहरीर ले ली गई उनसे और अब ये दो तहरीरें मिलाई, ये ओरिजिनल और वो हजरत हफ्सा वाले थेले की तहरीरें, दोनों सेम है। फिर हाफिजों को बिठाया और हाफिजों को बिठा करके वो शुरू से आखिर तक एक हाफिज पढ़ेगा और ये कमेटी वाले ये दोनों तहरीरों को उन हाफिजों के पढ़ने के साथ मिलाएंगे। ऐसे कई कई हाफिजों को बिठाकर पढ़ाया, हो सकता है हिफ्ज़ में भी खयानत होती, हिफ्ज़ में भी भूल होती, हिफ्ज़ में भी मुतशाबे लगता है, लेकिन एक को लगेगा, सौ को थोड़े लगेगा, दस क्यों बीस क्यों को थोड़े लगेगा, इसको यहां लगेगा तो इसको दूसरी जगह लगेगा। जब हाफिजों के हिफ्ज से मिलाकर इत्मीनान हो गया तो इस कमेटी ने उन तहरीरों को सामने रख करके पांच या छह कुरान के नुस्खे तैयार किए, कॉपियां बनाई। अब जो कॉपियां बने, अब जमाना तरक्की कर गया है, अब वो पत्थर और खाल और छाल और वो जमाना गुजर गया, अब तो कागज वजूद में आ गया है। चुनांचे वो पूरी छह नुस्खे या सात नुस्खे, छह या सात कॉपियां तैयार की और उसको बाकायदा कागज पर लिखा और जिल्द उसकी बनाई इस तरह से फोल्ड जिल्द, और फिर पहला वर्क, दूसरा वर्क, तीसरा वर्क, ये वर्क आपस में जोड़े हुए नहीं थे, ऐसे सारा कुरान दो गत्तों के बीच में वर्क रखे हुए हैं इस तरह से हजरत उस्मान ने। और यही अलजजायर में चले जाओ, वो आज भी कुरान ऐसा ही छापते हैं और आपको सीते नहीं, वो कहते हजरत उस्मान ने ऐसा ही किया था। खामखा की बात है, हजरत उस्मान ने कहां छापा था, तुम छापते क्यों। बहरहाल इस तरीके से तैयार हुआ नुस्खा। जब ये नुस्खे तैयार हो गए तो जो असल जो थे वो तो सहाबा को, जिनकी तहरीरें अमानत वापस कर दी,
और हजरत हफ्सा वाला थैला ऊपर हजरत हफ्सा को पहुंचा दिया गया। और ये 6 या 7 जो कॉपियां थी, इनमें से हर कुरान इस्लामी ममलकत के बड़े शहर में जामे मस्जिद में रखवा दिए। एक कूफा की जामे मस्जिद में रखवा दिए, एक यमन में जामे मस्जिद में रखवा दिया, एक फल दमिश्क में जामे मस्जिद में रखवा दिया, और एक मदीना मुनव्वरा में जो रहा वो हजरत उस्मान के पास रहा, वो खलीफा है मदीना में। और पूरे मुल्क में ये आर्डर भेज दिया गया, गश्ती फरमान, कि अब हर मुसलमान इस कुरान में से कॉपियां ले। और इसके अलावा जितने कुरान मुख्तलिफ तरह से लोगों ने लिख रखे हैं वो सब मदीना अमीरुल मोमिनीन को भेज दिए हैं। चुनांचे सारे मुल्क में से जो भी दूसरे कुरान लिखे हुए थे कि नुजुल की तरतीब से है या इस तरतीब से है या अंदर कोई तफसीर का कलेमा बढ़ा रखा था, वो सब कुरान हजरत उस्मान के पास चले गए। और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वो सारे कुरान करीम जला दिए। और ये कुरान मुल्क के तमाम बड़े शहरों के अंदर रख दिया गया और ये कहा कि इसमें से कुरान करीम की कॉपियां बनाओ। और फिर वही कुरान करीम की कॉपियां चलती रही और आज तक उसी तरह से कुरान करीम चल रहा है। अब दो बातें समझते हैं, एक तो दरमियान में समझो कि हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कुरान करीम जला दी। कुरान करीम जलाना नहीं चाहिए, ये एक सवाल है। और उसका जवाब यह है कि कुरान करीम तो ये है जो मुल्क के शहरों में रखवाया गया है, वो तो नूरानी कायदे के पत्ते हैं जो फट गए थे कायदे में, तो कोई यहां मत में डाल गया, तो इसको बेहतर यह है कि इनको कहीं दफन कर दो या दरिया में डाल दो, लेकिन अगर इन नूरानी कायदों के पत्तों को कोई जला दे तो जला भी सकता है। दूसरा जवाब यह दिया है, ये बहुत सारी किताबों में है, दूसरी जवाब ये दिया है कि दफन करते और कोई चुपके से निकाल लेते, पानी में डालते वहां से कोई ले लेता, इसे बिल्कुल खत्म करना ऐसा कर रहे ही नहीं, तो आगे आगे कोई झगड़े का सवाल ही नहीं पैदा हो। उसका यही रास्ता है, इसके अलावा कोई रास्ता ही नहीं। अलगरज ये सारी बहस आई है। और ये हजरत उस्मान ने जलाए क्यों और जलाना जब जायज नहीं तो ऐसा क्यों हुआ, वो एक अलग मसला है और उलमा के तय करने का मसला, समझने का मसला है। आपके समझने का मसला तो यह है कि कुरान करीम को जलाया नहीं जाएगा और हजरत उस्मान ने जो जलाया था वो कोई मसलहत थी। इसकी दूसरी मिसाल, हजरत अली करम अल्लाह ताला वजहू के जमाने में कुछ लोग पकड़ के लाए गए जो हजरत अली को खुदा कहते थे। वो हजरत अली के दरबार में लाए कि हजरत अली ने बतेरा समझा है कि मैं खुदा नहीं हूं, मैं तो अल्लाह का एक मामूली बंदा हूं। कहने नहीं, आप ही खुदा, खुदा कह रहा मैं खुदा नहीं हूं, बंदे कह रहे हैं आप ही खुदा। हजरत अली ने हुक्म दिया कि इन सबको जिंदा जला दो, चुनांचे वो सारे जिंदा जला दिए गए, जलते रहे और अली खुदा यही कहते रहे और उसी में जल के मर गए। जब ये वाकया ये कूफा में पेश आया, कूफा से बसरा है 150 किलोमीटर, बसरे में काजी थे हजरत इब्न अब्बास, ये हजरत अली के चचाजाद भाई हैं, बड़े आलिम हैं। उनको जब ये वाकया मालूम हुआ तो उन्होंने इस पर तनकीद की और ये कहा कि आग में नहीं जलाना चाहिए, हुजूर ने आग में जलाने से मना किया। मेरी कोरट में, वो भी काजी थे, कहा मेरी कोरट में ये मामला आता तो मैं उन्हें कत्ल करवा देता, क्योंकि हुजूर का यह हुक्म है कि जो अपना दीन बदल दे उसे कत्ल करो, मैं उसे कत्ल करवाता आग में नहीं जलाता। यह तनकीद जब हजरत अली को पहुंची कि इब्न अब्बास ने यह कहा, तो हजरत अली ने कहा सदका इब्न अब्बास, इब्न अब्बास ने सही तनकीद की, सही बात कही। सदका इब्न अब्बास का मतलब है कि इब्न हजरत अली शरीयत का यह हुक्म जानते थे कि किसी को जिंदा जलाने की सजा नहीं देनी चाहिए, जब ही तो सदका कहा। फिर जब वो जानते थे शरीयत का ये हुक्म तो फिर क्यों जलाया हजरत अली ने, कोई मसलहत और कोई हिकमत होगी। अब उसके हमें कोई पूरी डिटेल मालूम होनी जरूरी नहीं है, अल्लाह का और शरीयत का हुक्म वो जानते हैं और फिर उन्होंने जलाया है तो कोई हिकमत और मसलहत होगी। और हर हिकमत और मसलहत का हमें मालूम होना जरूरी नहीं है, और अगर आप समझना चाहें तो मैं समझा दूं। जिस हदीस में यह है कि आग की सजा मत दो, उसमें यह है कि आग की सजा
अल्लाह ही के शाय निशान है कि वो बंदों को जहन्नम में डालें, किसी अल्लाह के अलावा किसी के लिए मुनासिब नहीं है कि वो किसी को आग की सजा दे। ये हदीस शरीफ। तो अल्लाह तो आग की सजा देते हैं और दे सकते हैं। ये जो जलाए गए थे इनके अल्लाह तो हजरत अली थे, तो हजरत अली उनके अल्लाह मैंने जलाया उनको, तुम कौन वो बीच में बोलने वाले हो। ला इलाहा इल्लल्लाह। दूसरा जवाब ये है कि आग में जलाना हराम नहीं है। औला और बेहतर यह है कि आग में जलाने की सजा न दी जाए, लेकिन अगर आग में जलाया जाए तो वो भी जायज है। ये हजरत अली के अमल से साबित हो। अगर हजरत अली का ये अमल ना आता सामने तो आग में जलाना हराम हो जाता। उस हदीस शरीफ की बिना पर आग में जलाना हराम हो जाता। हजरत अली का ये अमल आया तो आग में जलाना मकरूह हुआ। क्यों? सहाबी नाजायज काम नहीं कर सकता, लिहाजा हुजूर के इरशाद को मकरूह और ये जवाब, क्योंकि मकरूह जो होता है वो अंदर से जायज होता है। तो ये मसला निकला और वहां से मसला निकला, कुर्ते में जुएं पड़ गई, नहीं मरती, गर्म पानी करो, खोलता पानी उसमें डालो, कुर्ते को मर जाएंगे। चारपाई में खटमल पड़ गए, नहीं मरते, एक भगोना पानी खूब खोलता करके डालो चारपाई पर, खटमल मर जाएंगे। ये तो आपकी सजा दे रहे, गर्म पानी से मार रहे, गर्म पानी में कुर्ता डाल रहे, तो जुओं को खटमलों को ये तो आपकी सजा दे रहे आपकी सजा। इसके अलावा कोई इलाज नहीं। और मजबूरी में मकरूह जो है वो मकरूह नहीं रहता। हत्ता के अल्कोहल वाली दवाएं, अगर कोई दवा है ही नहीं तो मुफ्तियों ने जवाब दिया कि मजबूरी में आप ऐसी दवा के जिसमें अल्कोहल थोड़ा बहुत मिला हुआ हो उसके प्रोटेक्शन के लिए, तो ऐसी दवा मजबूरी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर इस खटमलों को मारने की कम वक्तों का कोई इलाज ही नहीं, इन जुओं के मारने का कोई इलाज ही नहीं है, लिहाजा फोका हने इसकी इजाजत दी है। और फतावा रशीदिया में मसला लिखा है कि गर्म पानी से खटमल मार सकते हैं। खैर, पता नहीं बात कहां चली गई। मैं तो ये कह रहा था, वो जो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने क्या किया, कुरान रिकॉर्ड में लिया, जो हुजूर ने नहीं किया था। हजरत उस्मान ने क्या किया, रिकॉर्ड से निकालकर मुसलमानों को सौंप दिया और कुरान जामे मस्जिद में रखा है, वो कुरान है, उसकी हिफाजत मुसलमानों के जिम्मे है। अब कोई रिकॉर्ड किसी गवर्नमेंट के पास कोई रिकॉर्ड नहीं है। ये कुरान करीम हुजूर उम्मत को सौंप कर गए हैं और इस कुरान करीम की हिफाजत उम्मत की जिम्मेदारी है, किसी हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं। एक थोड़े से पीरियड के लिए इस खतरे से और इस अंदेशे से उसे सरकारी रिकॉर्ड में लिया गया था, लेकिन वो खतरा पेश नहीं आया। तो हजरत उस्मान ने दो काम किए, एक तो सरकारी रिकॉर्ड से निकालकर उसे उम्मत को सौंप दिया और फिर सारी उम्मत में जो मुख्तलिफ तरह से पढ़ा जाता था उसे जैसा आसमान से कुरान नाजिल हुआ था और जैसा लोहे महफूज में लिखा था और जैसा हुजूर लिखवा कर गए थे उस पर तमाम मुसलमानों को मुत्तफिक कर दिया। वही इत्तेफाक आज तक कुरान करीम के बारे में चला रहा है। ये हकीकत है। जो वो पागल कहता था कि ये दो आयतें तो एक सहाबी ने बढ़ाई है, उसकी सूरत हाल ये है, पहले मौके पर वो दो आयतें गवाह के साथ आई थी, दूसरे मौके पर वो गवाह मर गया था। तो फिर वो उसमें, और वो तो हर मुसलमान को मालूम थी, और वो जो रिकॉर्ड रखा हुआ सरकारी रिकॉर्ड उसमें वो दो आयतें हैं और ओरिजिनल तहरीर नहीं आ रही। ये हकीकत थी उस बात की जो उसने कही थी। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नया मौजू कल छेड़ेंगे। सुभानकल्लाह।